नमस्ते जी। मौसम बदल रहा है। बरसात का सीजन जा रहा है और सर्दी आ रही है। और बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, नज़ला, बुखार, वायरल मच्छरों का प्रकोप, जिसके कारण से मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया आदि इस प्रकार की समस्याएं बहुत बढ़ रही हैं। तो बदलते मौसम में एहतियात के लिए हम क्या करें? घरेलू नुस्खे बताता हूं आपको। पहले आप गिलोय डंडी, गिलोय बहुत खड़ी हुई है जगह जगह। गिलोय की डंडी लगभग 4 से 6 इंच की डंडी, आप सुबह सुबह चबा करके उसका रस पी लें, चूस लें, फोकट को बाहर फेंक दें, उसको फूस को। यदि आप उसको नहीं चबा सकते तो उसको कूट करके और आधा लीटर पानी में उबाल लें, एक चाय वाला कप बचने के बाद छान करके पी लें, रूटीन से ले लें आप, और कोई दवा की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। सामान्य छोटी मोटी समस्याओं से आप बचे रहेंगे। आप वो भी नहीं कर सकते हैं तो गिलोय घनवटी आती है हमारी, आप इसका सेवन कर सकते हैं। छोटे बच्चे को 1 गोली, और ज्यादा छोटा शिशु है तो आधी गोली, और बड़े व्यक्ति के लिए 2-2 गोली सुबह शाम आप खाली पेट पानी से ले लेते हैं तो सामान्य खांसी, जुकाम, बुखार, नजला, वायरल आदि से आप बचे रहते हैं। किन्हीं को स्किन डिजीज आदि भी समस्याएं हो जाती हैं बदलते मौसम में, तो आप आरोग्यवटी ले सकते हैं। इसके अंदर 50% गिलोय, 25 तुलसी और 25 नीम होता है। इन तीनों को साथ में लेने से सभी प्रकार की समस्याओं से आप बच सकते हैं। घरेलू प्रयोग मैंने आपको बता ही दिया, गिलोय, तुलसी और ताजा हल्दी मिल जाती है कच्ची, तो उसका आप सेवन कर सकते हैं। किन्हीं को बार बार जुकाम आता है, खांसी होती है, बुखार में हो जाता है, तो आप क्या करें? घरेलू नुस्खा मैंने एक शॉर्ट वीडियो में भी डाल रखा था। 1 फुट गिलोय की डंडी, 7 पत्ते तुलसी के, 10 से 15 पत्ते, ना सॉरी, 10 से 15 पत्ते तुलसी, 7 पत्ते नीम, 4 पत्ते लेसवा, लसोडा कुछ भी कहें आप, और 4 लौंग, 8 काली मिर्च, छोटी सी गुड़ की डली। यदि आप डायबिटिक हैं तो गुड़ ना लें, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक ले लें। यदि आपको बीपी हाई रहता है तो नमक को छोड़ दें। इन सबको कूट करके अच्छे प्रकार से और 400 ml पानी में डाल दें, पका लें। पकाने के बाद 100 ml रहने पर छान के ठंडा करके आप उसको सेवन कर लें, तो सामान्य से लेकर के जटिलतम कैसा ही आपको बुखार हो, नहीं रह सकता। कितना चमत्कारी नुस्खा है, चाहे वायरल हो, कैसा भी हो, चाहे टाइफाइड भी हो, आप उसका सेवन करिए। 3 दिन से लेके 1 सप्ताह के भीतर भीतर आपका पूरा शरीर शुद्ध हो जाएगा, सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। फिर भी आप रेडीमेड यदि कुछ लेना चाहते हैं तो 2-3 चीजें आप घर में रखें। बहुत ज्यादा घर में रखने की जरूरत नहीं है। एक आप अपने घर में रखिएगा महासुदर्शन घनवटी। कैसा भी बुखार हो सभी में काम करती है महासुदर्शन घनवटी। और कफज बुखार है या खांसी जुकाम है तब लक्ष्मी विलास घर में रखें, सबके रखने योग्य ये वस्तु है। 2-3 टेबलेट, और एक आप ज्वर नाशक रख लें। ये 3 गोली तो आप हर घर में रखें। छोटा बच्चा हो, बड़ी उम्र का व्यक्ति हो, महिला हो, पुरुष हो, कोई भी हो, यदि खांसी जुकाम बुखार है तो ज्वर नाशक के साथ लक्ष्मी विलास जोड़ दें। यदि आपको खांसी जुकाम नहीं है, वैसे बुखार है, तो महासुदर्शन के साथ ज्वर नाशक जोड़ दें। अकेला खांसी है, जुकाम है, तो आप लक्ष्मी विलास को भी ले सकते हैं। तो इन तीनों का प्रयोग मैंने आपको बता दिया। इनमें से जिसकी आपको आवश्यकता हो आप प्रयोग कर सकते हैं। जिनको ये छोटी छोटी चीजें हैं, क्वाथ है मात्र एक 80 रुपए का है, स्वसरी क्वाथ, और ज्वर नाशक क्वाथ 60 रुपए का है। यदि आपको ये भी उपलब्ध है, खांसी जुकाम बुखार में आप दोनों से 1-1 चम्मच, पौनी पौनी चम्मच आप डाल करके 400 ग्राम पानी में उबाल लेते हैं, 100 ग्राम शेषांश रहने पर छान करके आप ले लेते हैं सुबह शाम खाली पेट, तो कैसा भी बुखार हो, आपका बुखार, खांसी जुकाम इससे भी ठीक हो जाता है। अत्यधिक दिक्कत होने पर दोनों चीजें हम साथ साथ चलाते हैं, नहीं तो आप इनको ही ले सकते हैं, इसी से आप स्वस्थ हो सकते हैं। बहुत ज्यादा दवाइयां खाने की जरूरत नहीं होती है। और लेटेस्ट हमारी ये टेबलेट आई है फीवोग्रिट, ये लेटेस्ट है। किन्हीं को समझ ही नहीं आ रहा कैसा बुखार है, बुखार उतरने में नहीं आ रहा, तो फीवोग्रिट के साथ आप महासुदर्शन, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, महासुदर्शन और फीवोग्रिट
एक एक टेबलेट अथवा दो दो टेबलेट आप ले लेते हैं तो कैसा भी बुखार हो आपका ठीक हो जाता है। इन दोनों का प्रयोग आप अवश्य करें। और जिन्हें बहुत ज्यादा खांसी है, नजला है, ब्रोंकियल अस्थमा है, बहुत ज्यादा श्वसन संबंधी दिक्कतें होती हैं, तो आप सुबह शाम स्वासाई बटी दो दो टेबलेट आप ले लें और दिन भर ब्रोंकोम से एक एक गोली करके दिन में 4-5 गोली 6 गोली तक आप चूस लें, कोई दिक्कत नहीं है। चूसने में बहुत अच्छा प्रभाव देती है ब्रोंकोम। और भोजनोपरांत स्वासारी गोल्ड एक एक कैप्सूल अथवा दो दो कैप्सूल आप भोजन के बाद इनका प्रयोग कर सकते हैं, तो आपकी श्वसन संबंधी बीमारियां दूर हो जाती हैं। एक चीज और ध्यान दीजिएगा मित्रों, बहुत लोगों को श्वास की दिक्कत होती ही नहीं है, लेकिन श्वास फूलता है, छाती भारी हो जाती है और श्वास की दवाई लेने पर समस्या और ज्यादा बढ़ जाती है। कहते हैं ना, जो जो दवा की त्यों त्यों मर्ज बढ़ता गया। कारण पाचन की गड़बड़ी होने से भी दम फूलता है, श्वास फूलता है, छाती में श्वास भर जाता है, बेचैनी हो जाती है, गैस, अपच, बदहजमी, कब्ज आदि यदि ऐसी स्थितियां होती हैं तो पेट खराब होने के कारण से हमारी चेस्ट भारी हो जाती है, मिसलिंग हो जाती है, हल्की दिक्कत होगी, वो भी कई गुना ज्यादा दिखाई देती है। तो उस स्थिति में हमें पाचन का समाधान करना चाहिए, पाचन को ठीक करना चाहिए, नहीं तो ये श्वसन संबंधी दवाइयां लेने के ऊपर पाचन और ज्यादा विकृत हो जाता है और ज्यादा समस्या बढ़ जाती है। तो ऐसा आपको विचार कर करना चाहिए अथवा किसी योग्य चिकित्सक से परामर्श लेकर के ही आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए। आपके आसपास योग्य वैद्य हो तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा आप हमारे से संपर्क कर सकते हैं। मैं अपना फोन नंबर भी बताऊंगा, हमारा पता भी बताऊंगा। जो हमारे नजदीक के बंधु हैं वो हमारे से व्यक्तिगत आकर के संपर्क करें। जो बहुत दूर कहीं दूर स्थान पर बैठे हुए हैं, दूर देश में बैठे हुए हैं, वो मोबाइल पर संपर्क कर लें। नियमानुसार उनको सारी चीजें बता दी जाएंगी। औषधियाँ वहां से लेना चाहें वहां से ले लें, यदि आप यहाँ से मंगवाएंगे तो कुरियर चार्ज सहित आपको बता दिया जाएगा। हमारा पता पतंजलि मेगा स्टोर, चरखी गेट, चरखी दादरी, हरियाणा। फोन नंबर 8950096227। देखिए, कुछ बंधु हैं अनावश्यक फोन करते हैं, दिन भर फोन गनगनाता रहता है। जिनको वास्तव में जरूरत है आप फोन करिए, आपको उचित परामर्श मिलेगा, लेकिन अनावश्यक कृपया आप फोन ना करें। कुछ भाई तो पता नहीं किस बुद्धि से फोन करते रहते हैं, उनको भगवान ही जाने। तो आज इतना ही। आप मौसमी बीमारियों से बचें, आपको कई उपाय बता दिए इसमें क्या करना क्या नहीं करना। और ध्यान दें, जितना प्राकृतिक भोजन पर आप रहेंगे उतना इन बीमारियों से बचे रहेंगे। साप्ताहिक एक उपवास भी जरूर किया करें। उस दिन ना तो डेयरी प्रोडक्ट खाना, ना आपको अन्न खाना, केवल फलाहार पर रहें अथवा रसाहार पर रहें। रस लें फलों का अथवा फल खाएं। यदि आपको भूख बर्दाश्त नहीं होती तो भोजन बिल्कुल ना करें, अनाज ना खाएं, डेयरी प्रोडक्ट ना खाएं, कोई मिठाई ना खाएं। इतना करने से ही आप पूर्ण स्वस्थ रह सकते हैं। आज इतना ही। प्रणाम, धन्यवाद।